आखिर ये लोग सोलर पैनल को रेलवे की पटरी पर क्यों रख रहे हैं? दरअसल स्विट्जरलैंड की एक स्टार्टअप कंपनी सनवेज ने इस दुनिया में पहली बार एक ऐसा इनोवेशन सिस्टम बनाया है जिसमें रेलवे ट्रैक के बीच में सोलर पैनल को लगाया है। इन्हें कुछ इस तरह से डिजाइन किया है कि ये आसानी से इंस्टॉल या रिमूव कर सकते हैं। ये पैनल सूरज की किरणों से बिजली बनाती है जिससे रेलवे के आसपास के एरिया को कंटिन्यूसली पावर सप्लाई मिल सके। खास बात तो यह है कि जब भी ट्रेन इसके ऊपर से गुजरती है तो भी इन पैनल को कोई नुकसान नहीं होता। इसे उन्होंने कुछ एरिया में ट्राई किया है। अगर आगे चलकर ये सक्सेस हुआ तो पूरी दुनिया में इस टेक्नोलॉजी का यूज हो सकता है।